हाँ जी, तो कैसे हुआ बोलना चाहते हैं कि ट्रैक्टर को लेकर जाना जुताई के लिए। इससे पहले तुम्हारे भाई ने लपेट दिया खाना, और खाना लपेटने के बाद फिर निकाले अपना ट्रैक्टर जो कि जोता लेकर चल दिया कटर के लिए। उधर जोड़ कर तुम्हारे भाई ने कर कटर रेडी, और उधर हमने कटर चला के कर दी चालू। तो उधर ये भाई आ रहा है बार बार, जो कि रेस में हाथ मारने जाता है, इसलिए मैं इससे पहले जाकर कटर पर बैठ जाता हूँ, जो कि रेस करी में थी। उधर भाई ये डाल रहे हैं बच्चे रास, जो कि रास डाल रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से। फिर तुम्हारे भाई के घर पर आते ही देखा इधर खाली हो चुकी है कंपास, जो कि इधर लीवर भी सूझ रही है, जो कि कंपास वाली। फिर तुम्हारे भाई ने निकाला बहुत चाचा का ट्रैक्टर और लेकर चल दिया जुताई के लिए। इससे पहले दूर देश में टिलर, और टिलर जोड़ने के बाद फिर तुम्हारा भाई पहुंचा खेत को जुताई के लिए। फिर हम आगे घर घर आते अपने झोटा उठाया छोटा वाला, और झोटा उठाने के बाद हमने जोड़ दी इसमें ट्रॉली, जो कि कंपास के लिए।